अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर अहमद एजाज़ है और मैं सिमिलिया क्लिनिक से हैदराबाद पाकिस्तान से आपसे मुखातब हूँ। आज हम बात करेंगे कि काली खांसी जो है, इस तरह के जो पेशेंट आपके पास आते हैं, वोपिंग कफ या ऐसी कफ हो जिसके साथ जो है वो उनको उल्टी आती हो या मतली होती है, उनकी तबीयत ख़राब होती हो और आप जो है अपनी सारी जो एनर्जी है वो लगा चुके हो और पेशेंट जो है उसको फाका ना होता हो, तो आज मैं आपके सामने एक ऐसी मेडिसिन होम्योपैथी की रखूँगा कि जो आप एज ए इंटरकरेंट रेमेडी के तौर पे भी काम कर सकती है। यानी इस दवा को इस्तेमाल करने से जो बाकी मेडिसिन आपने इस्तेमाल किए उनमें भी फ़र्क पड़ेगा और ये अकेली जो है वो भी जो वुपिंग कफ है उस पे काबू पाने की पूरी सलाहियत रखती है। और उस मेडिसिन का नाम है परटोसन। होम्योपैथी की जो मेडिसिन है, इसको आप 200 में जो है वो इस्तेमाल भी कर सकते हैं या 1 में इसकी एक आध खुराक जो लें। तो ये जो पेशेंट है जो मतलब खांस खांस के थक चुका है और बहुत ज़्यादा परेशान है और वो जो है ये जो उसका इशू है वो जो है इस मेडिसिन के साथ जो है वो एड्रेस हो जाएगा। थैंक यू वेरी मच।